भैया ये हम लोग आए थे इधर यहाँ पर कराची में डिफेंस में लाल चॉकलेट पे। यहाँ पर हमारे को एसी का लीक हम लोग ढूंढ ढूंढ के पागल हो गए, हमारे को लीक कहीं से नहीं मिला ना। पाइपिंग भी चेक कर ली, इंडोर भी चेक कर लिया, कंडेंसर भी चेक कर लिया, कंडेंसर को डीप करके देख लिया, इंडोर कॉइल को डीप करके देख लिया, और कहीं से हमारे को लीक नहीं मिला इसका। आखिर में पता नहीं गलती से हमारे हेल्पर से गलती से ना पानी चले गया, सरफ वाला पानी चले गया इसके कंप्रेसर के थिम्बलों पे। और ये देखें लीक कहाँ से है, ये कंप्रेसरों के थिम्बल पे।